क्या आपने कभी सोचा है कि WAG9 ट्विन और WAG12 में कौन ज्यादा पावरफुल है? आइए जानते हैं, लेकिन इससे पहले रेल फैन वाले वीडियो को लाइक कर देना। WAG9 ट्विन असल में दो WAG9 इंजन होते हैं जो साथ जुड़कर ट्रेन को खींचते हैं। यानी एक इंजन की ताकत करीब 6120 हॉर्स पावर है। दोनों इंजनों को मिलाकर ये 12000 हॉर्स पावर से ज्यादा ताकत देते हैं। वहीं अगर बात करें WAG12 लोकोमोटिव की, तो ये खुद ही एक ट्विन बॉडी लोकोमोटिव है जो फैक्ट्री से ही जोड़ी में बनकर आता है और इसकी हॉर्स पावर तो सबको पता है जो 12